आज सुबह काम करने के लिए जल्दी उठ जाता हूँ। कमरे से बाहर निकलते हैं तो यहाँ पे कुछ और ही हो रहा होता है। में बादल छाए रिया होता है और थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही होती है। बारिश थोड़ी हो रही हो या बहुत बारिश तो बारिश होती है। इसको मद्देनजर रखते हुए मैं अपने बिस्तर में वापस सोने के लिए पहुंच जाता हूँ। अब मैं निश्चिंत होकर सो जाता हूँ। मेरी नींद काफी तेजी के साथ लग गई होती है। मैं उठता नहीं, मुझे उठा दिया जाता है। उठते ही सबसे पहले अपनी घड़ी की तरफ देखता हूँ जिसमें 9 बज गए होते हैं। मुझे काफी तेजी के साथ भूख लगी होती है तो मैं फटाफट बाहर निकलकर ब्रश मंजन करने लगता हूँ क्योंकि ये बारिश होना बंद हो गया होता है। हाथ धो के खाना खाने के लिए बैठ जाता हूँ। बारिश बगीचे के काम में बिघ्न डाल देती है। सभी काम छोड़ के मैं अपने घर के कामों में हाथ बटाने लगता हूँ। बर्तन जाली की चारों तरफ पेपर लगा देते हैं ताकि धूल मिट्टी न लगे। ये बर्तन जाली में पेपर लगाने का काम खत्म हो जाता है तो हम निकल जाते हैं बगीचे की तरफ। मिलता है हमें एक छोटा पक्षी जो अपनी उड़ नहीं पा रहा होता है। पक्षी को हम लोग उड़ना सिखाते हैं। ये पक्षी थोड़ा थोड़ा उड़ने लगता है तो हम इसको छोड़कर निकल जाते हैं।